नमस्कार प्रणाम। मैं रोशी तिवारी गोडला के गोड छुआ था। तो दोस्त लोगन आप लोग कैसन बानी? तो आई हो कि आप लोग ठीक हो। दोस्त लोगन आज बहुत तेज घाम बा, इतना जोर घाम बा कि पूछो मत। तो दोस्तों का सुनाई देता कि कल बहुत ही तेज तूफान आवे वाला बा। सुनत है कि अपने गांव में ना आई थे, मतलब कि जैसे अपने मतलब इंडिया में ना आई, हमारे गाँव का मतलब जैसे इंडिया में ना आई, मुंबई में आई और कहीं और कतो आई। तो दोस्त कल का बहुत जोर तूफान बा। देखा आप लोग हम कमेंट में बताओ आप लोग की तरफ आवता कि नहीं आवता। दोस्तों संभावना बा इधर भी आवेगा, लेकिन बहुत लोग कहते हैं कि इधर आते आते ख़त्म हो जाए। दोस्तों तो कल आंधी और पानी और तूफान दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बा है। और आप लोग अच्छे से रहिए, ठीक रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। तो दोस्त लोगन यही बात। तो दोस्त लोगन आप लोग खाना खाएं या ना खाएं, तो दोस्त लोगन आप लोगों के का बनल हो आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। और हमारे यहाँ इतना ज़्यादा बच्चे हैं, कितना ज़्यादा चिल्लाते हैं, देखो तो कि पूछो मत दोस्त लोगन। तो आप लोगों की तरह कितने बच्चे हैं? आप लोगों की तरह ऐसे बच्चे घाम में खेलते हैं? हमारी तरफ देखिए घाम में लोग लड़का खेलत हुए, इन लोगन के घामों ना लगेला, देखो तो ये बात है। दोस्त लोगन आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्त लोगन। तो देख ला आज हम आप लोगों को ये बताते कि आज हम आप दोस्त लोग आज हम आपकी बतावे चाहते कि आज हम अपने ससुराल जेब। तो अब शाम के हमारे चाचा जी हैं हमारा के खातिर लेवर के खातिर, और हम जाए अपना ससुराल। तो दोस्त लोगों हमको बहुत दिन हो गए आए, आज हो गए गति आज मतलब एक हफ्ता कम ना तो 1 महीना हो गए, बहुत ज़्यादा देर हो गई दोस्तों। तो आज हम जाए अपना घर, और वहाँ घर पहुँचब तो घर की आप लोग के वीडियो ज़रूर देखा के मिली अच्छा। और आप लोगों ढेर सारा प्यार और दुलार और सपोर्ट ढेर सारा दिएगा, क्योंकि आप लोगों के प्यार और दुलार आशीर्वाद के हमरा के बहुत ही ज़रूरत बा। तो दोस्त लोगन उम्मीद करत तो आप लोग अच्छा होगा। तो दोस्त लोगन तो रोज़ वही भाषा बोलला से वो देखिए वहाँ पे उसकी पाइप टूटी है, वहाँ पे डीजल तेल सब गिरता है दोस्तों, दिखा नहीं पा रहे हैं। तो दोस्तों रोज़ वही भाषा बोल आप लोगों सुन के वो हो जाता। आज हम थोड़ा सा भाषा बदल दिली, आप लोगों के अच्छा लगे तो शेयर और लाइक कमेंट जरूर करिएगा दोस्त लोगन। आपकी उर्वशी तिवारी की छोटी बहन, अगर कोई कुछ गलती हो गई तो दोस्तों प्लीज़ माफ़ी चाहत है। बाय बाय दोस्तों, फिर मिला अगले वीडियो में ऐसा ही वीडियो लेके आप लोगों के बीच में रोज आएगा। और आप लोग प्यार और दुलार और आशीर्वाद जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों आज देखिए कितना ज़्यादा घाम हो गया और माँ बाबू रोवत होला। तो चलो ठीक बा दोस्तों, हम रखत हुए आप लोग अच्छा रह, खुश रहो, मस्त रहो, होकर रहो, ऐसे ही सपोर्ट और प्यार दुलार दोस्त लोगों आप लोग बनाए ला। बाय बाय दोस्तों, फिर मिला अगली वीडियो में।